निज कर्म उपरे विश्वास रख, राशिफल उपरे नुहे। राशि तो राम और रावणर मध्य गोटिए थिला, किंतु सेमानंकु तांको कर्म अनुसारे ही फल मिलिथिला। आपण मानकु समस्तंकु मो तरफरु नमस्कार। आशा करूछि आपण माने समस्ते भलरे थिबे, मु भी भलरे अछि। चलंतु वीडियो स्टार्ट करबा, किंतु वीडियो स्टार्ट करबा पूर्वरु आपण मानक भितरु केही जदी आज मो चैनल ले नुआ थांती ताले प्लीज प्रथम मो चैनल टी को सब्सक्राइब कर दियंतु, पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक करंतु, जहा फଳରେ मो नुआ नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन आपण मानक पाखरे खूब शीघ्र पहुंची जिवो आ आपण माने मते टिके सपोर्ट कर परिबे आगो को जिबा पई। हो चलंतु वीडियो स्टार्ट करबा। आज हमर वीडियो रे रहिबो रिक्वेस्ट वीडियो, जोटा कि जदि आपनकर थरे दी थर हाकुटी हुए सेटा तो साधारण कथा, जदि बारंबार हाकुटी हुए ताले तार कौन सब घरोई उपचार अछि ता विषय आज आमे जानिबा। चलंतु। हाकुटी हेउछि एपरि एक समस्या, जेते शीघ्र आसे आमे प्रथमे जल आड़कू दौड़ू, किंतु किछि लोक पानी पीबा परे मध्य हाकुटीरू आराम पाती नहीं। बेले बेले हाकुटी स्वाभाविक, किंतु जदि आपणकर बारंबार हाकुटी थाए तेबे एहा अनेक समस्या को बढ़ाई पारे। सही समय रे बारंबार हाकुटी मध्य अनेक समस्या सूचाई पारे। हाकुटी पई अनेक कारण थाई पारे, जेउथिरे डायफ्राग्राम रे संकोचन हेउछि मुख्य कारण। वास्तव रे जेतेबेले डायफ्राग्राम रे संकोचन हुए सेतेबेले आमर फुसफुस शीघ्र वायु टाणिबा आरंभ करे, जेउ कारणरू हाकुटी आरंभ हुए। यह व्यतीत फास्ट फूड खाइबा, हजम प्रक्रिया रे व्याघात, विंडो पाइप रे अत्यधिक गति एवं गैस हेतु आमर हाकुटी होई थाए। जदि केतेबेले केमिति हाकुटी हुए से तो साधारण कथा, जदि बारंबार हाकुटी हुए ताले चलंतु तार उपाय कौन करिबा जल व्यतीत। आसंतु ताले घरोई उपचार विषय रे जानिबा। फास्ट रे महू खांतु। जदि आपणकर बारंबार हाकुटी होउछि तेबे आपण महू खाई परिबे। एहा आपणकर हाकुटी को बंद करि पारे। वास्तव रे महू आपणक स्नायु प्रणाली को ठीक रखे, जहा आपणको हाकुटी समस्या रु मुक्ति देई थाए। महू हाकुटी बंद करिबा पई लाभदायक अटे। सेकेंड उपाय रे जेतेबेले हाकुटी आसुछि आपण लेंबू किंबा विनेगार चाटंतु। चाटिले आपणकर हाकुटी समस्या रु मुक्ति पाइबे। थर्ड रे जदि आपणकर हाकुटी आसुछि तेबे चीनी एवं लेंबू नियंतु। एथिपई लेंबू को दुई भाग रे काटी दियंतु। वर्तमान सेथिरे किछि चीनी छिंचंतु एवं एहाकू जीभरे चाटंतु बा चोसिला टाइप रे करंतु। देखिबे आपणकर हाकुटी समस्याटी चली जिवो। 4 रे आपण माने पनीर बटर नै पारिबे, सेथिपई 1 चमच पनीर बटर नियंतु। नेले आपणकर हाकुटी समस्या चली जिवो। 5 उपाय रे आपण माने बारंबार जदि आपणकर हाकुटी हेउछि ताले गोटे छोट अदा खंड को पाटी रे रखंतु एवं एहाकू मझिरे मझिरे चोबांतु। एमिति कले आपणकर हाकुटी समस्याटी दूर हो जिवो। 6 उपाय रे जदि आपणकर बारंबार हाकुटी आसुछि साधारण पानी बदल रे ठंडा किंबा बरफ पानी पियंतु। एहा आपणकू बहुत आराम दे पारे। 7 रे जेतेबेले हाकुटी आसुछि आपण सही अवस्था रे आंठू को छाती आड़ को टाणंतु एवं आग को नई पड़ंतु। एही परी कले आपणकर हाकुटी समस्याटी चली जिवो। 8 उपाय रे जेतेबेले हाकुटी आसुछि सेतेबेले आपण आपणकर निश्वास को किछि समय धरी रखंतु, माने आपणकर नाक पाटी को टिके बंद कर दियंतु। देखिबे संगे संगे आपणकर हाकुटीटी बंद हे जिवो। जदि आपणकर बारंबार हाकुटी आसुछि तेबे कौन सबु करिबे नाही, चलंतु ता विषय रे जानिबा। गरम खाद्य एवं चूर्ण एवं मद्यपान ए सबुठु दूरेई रहिबे। सेकेंड रे चुइंगम किंबा धूमपान करंतु नाही। थर्ड रे मसला युक्त खाद्य ठारू दूरेई रुहंतु। 4 रे शीघ्र खाइबा ठारू दूरेई रुहंतु, माने शीघ्र शीघ्र खांतु नाही। 4 रे अत्यधिक गरम किंबा अत्यधिक ठंडा
ଖାଦ୍ୟ ଖାଆନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଶେଷରେ ଆପଣଙ୍କର ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଏହି ସବୁ କୌଶଳକୁ ଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ। ଏହା ପରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ହାକୁଟି କମୁନାହିଁ ତାହେଲେ ଆପଣ କୌଣସି ଡାକ୍ତରଙ୍କ ସହିତ ଯୋଗାଯୋଗ କରନ୍ତୁ। आशा करुछि आपण मानक वीडियोटी भल लागिथिबो आ जो व्यूअर्स जनकर रिक्वेस्ट थिला तांकर प्रॉब्लम रो सॉल्यूशन टी पाई जाइथिबे। मु तले रहूची पुणी देखाबो नेक्स्ट वीडियो रे, किंतु आपण माने प्लीज लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिया पे भूलिबेनी। मु तले रहूची, नमस्कार।